कि जहाँ कुछ अमीर लोगों ने अपने पैसे का बल बोते हुए एक गरीब लड़की को तशद का निशाना बनाया है उस लड़की का सिर्फ था कि उस लड़की ने अपनी शादी से इनकार कर दिया ये सतीजा नामी लड़की है जो कि एक मेडिकल है। अन्ना से इसकी दोस्ती होती है और उनका आपस में एक दूसरे के घर आना जाना होता है शेख दानिश जो कि अन्ना का बाप है शेख दानिश फतीजा के घर अपना रिश्ता भेजता है अन्ना के थ्रू अपनी बेटी के जरिए बाप उस लड़की के घर रिश्ता भेजता है जिस रिश्ते से फतीजा इनकार कर देती है और यही उसका जुर्म बनता है उसने शादी से इनकार कर दिया और यही इनकार इन अमीरों की गैरत को जगा देता है क्योंकि अमीर लोगों को इनकार सुनने की आदत नहीं है इसकी वजह से ये लोग सतीजा को अपने घर उठा के लाते हैं तो इतना और इतना बुरा और ज़ालमाना तदद्द किया जाता है इस लड़की को इंसान ऐसा सलूक अपने किसी जानवर के साथ भी नहीं करता जिस तरह का सलूक इस लड़की के साथ किया गया कि जैसा कि आप देख रहे हैं कि उसे कहा जा रहा है कि जूतियाँ चाटो बाकायदा जबान निकाल के चाटो वीडियो में कहा जाता है कि जबान तुम्हारी नजर आनी चाहिए अपने पाओ की जूतियाँ उस लड़की से चटवाती हैं और बाद में इतना बुरा उसके तशद्द करते हैं उसके बाल सारे काट देते हैं उसकी आईब्रोज को शेव कर देते हैं ऐसा स्लूक इंसान किसी जानवर के साथ नहीं करता बड़ा अफसोस है कि औरत को तो माशरे में आज भी हुफ़ नहीं दिए जाते हमारा इस्लाम हमें इस चीज़ की इजाजत देता है कि औरत को उसकी शादी का पूरा हक़ हाँ मिलना चाहिए कि वो उस रिश्ते को या उस शादी को हाँ या ना में जवाब दे सके लेकिन हम लोग औरत को आज भी उसके हकूट नहीं देते हम एक ऐसे मुल्क में रहते हैं जिसकी बुनियाद लाई लाई लगावे बनी है इस्लामी जूबिया पाकिस्तान जहाँ हम आए दिन नए नए वाकियात नए नए इस तरह के वाक्य देखते हैं कि जिन्हें के बड़ा दिल दुखता है लेकिन सो सिर्फ इसी बात का निज़ाम अदल इंसाफ इंसाफ नहीं है यहाँ पे इंसाफ सिर्फ अमीर लोगों को बड़े लोगों को मिलता है गरीब के लिए कोई इंसाफ नहीं है गरीब के लिए कोई इंसाफ का निज़ाम नहीं है अमीर बड़े से बड़ा जुर्म करके निकल जाता है और गरीब इंसान करें ताकि इंसाफ का निज़ाम कायम हो सके बड़े लोगों को सजा मिल सके इंसाफ मिल सके छोटों को जब तक बड़ों को सजा नहीं मिलेगी ये निज़ाम इसी तरह चलता रहेगा हमेशा छोटे पिसते रहेंगे इस चक्की में लिहाजा मेरी आप सबसे दरख्वास्त है इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें भतीजा के हक़ में आप आवाज़ उठाएँ ताकि उसे इंसाफ मिल सके हाँ बहुत सारा प्यार रखिएगा मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा पाकिस्तान जिंदाबाद पाकिस्तान आहिंदाबाद अल्लाह हाफि